A Gandhian and an environmental activist, Dr. Anupam Mishra is an authority on traditional water harvesting systems in India. He has spent decades in the field of environment protection and water conservation and has analyzed the collapse of our water management systems, the growing rural-urban divide, and the failures of government policy on water. With his abounding experience and expertise, he has gone to far-flung parts of the country, inspired and supported villagers in their struggle to preserve rainwater. Dr. Mishra is winner of the Indira Gandhi National Environment Award and has also recently been awarded the Dr. T.N. Kushu Memorial Award conferred by ATRI. He has authored two books on traditional water management and water harvesting systems in India titled Rajasthan Ki Rajat Boonde, The Radiant Raindrops of Rajasthan, and Aaj Bhi Khade Hain Talab, Ponds Are Still Relevant. Aaj Bhi Khade Hain Talab has recently been listed in the top 30 books in India Today's 30th anniversary issue. Dr. Anupam Mishra has traveled to remote parts of Western and Central India, particularly Rajasthan. He closely studied traditional water structures of these civilizations. His commentary brings these largely ignored ancient monuments to life. He explains the importance of water for our culture, our livelihood and religion, and elaborates on the relevance of these water bodies for desert geographies. This presentation is based on Dr. Mishra's talks on traditional rainwater harvesting systems in India. In this talk, he establishes the context for reviving traditional Indian wisdom by elaborating on ancient water structures in Jaisalmer, the heart of the Thar Desert. He follows this up with an interesting tale from Roorkee. The last part of the presentation has some pertinent advice on carrying these insights forward. This was presented by Dr. Mishra in July 2006 at the Infosys campus in Bangalore. Also on the dais was Rohini Nilekani, chairperson of Argyam. We would like to thank Dr. Mishra for the talk and the pictures. The presentation has been recorded courtesy Infosys Technologies Limited, and the integrated experience has been powered by Adayana. This is an Argyam effort. This talk introduces the historical importance of water structures in Jaisalmer built centuries ago. The journey begins in a Jaisalmer village displaying simple, beautifully decorated houses that harvest rainwater. Emphasizing how these simple solutions worked for centuries, Dr. Mishra questions why centralized systems like the clogged Satluj-Yamuna link canal don't work as effectively as local structures. Pictures of medieval thunkers provide an insight into how ancient and medieval India found sustainable solutions even in remote rural areas. He explains this with an example of the huge thunka that stores crores of liters per year and is being used for the last 400 years, giving a glimpse of the economic value of such a structure today. He ends with an emphasis on traditional local knowledge with examples like the camel cart, which reflect folk wisdom in finding solutions to local needs. मोटे तौर पर ये स्लाइड्स हैं हमारे देश के मरुप्रदेश की डेजर्ट की जहां सबसे कम पानी गिरता है और यहां पे सबसे अच्छा समाज पानी के मामले में रहा इतना ज्यादा विवेकवान पानी के काम में कैसे मेहनत करना संभवतः जो जिसके पास जो चीज सबसे कम होती है उसके लिए उसकी चिंता बढ़ जाती है तो ये इलाका है जहां आपको हम लोग बहुत जल्दी एक छोटी सी यात्रा कराएंगे तो आपने पहले वाली स्लाइड में देखा कि कैसे मरुप्रदेश में हमारे यहां 800-900 साल पहले बहुत सुंदर शहर बसे और आज अगर आप सबके विशेष प्रयासों से बेंगलोर का नाम पूरे विश्व में है तो जैसलमेर शहर का नाम 800 साल पहले पूरे विश्व में था क्योंकि ये ड्राई पोर्ट माना जाता था प्रसिद्ध सिल्क रूट पर था एक कोने में जैसलमेर था उसका एक एंड और दूसरा एंड वेनिस होता था तो पूरा मिडल ईस्ट जिसको आज हम कहते हैं उसमें से क्रॉस करते करते वो यूरोप क्रॉस करके वेनिस पहुंचता था और वहां पर बहुत सुंदर आर्किटेक्चर बढ़ सका पानी का काम उन्होंने डेजर्ट में इतना अच्छा किया गांव का घर आपके सामने दिख रहा है दो दरवाजे यानी दो घर हैं
इनके सामने जैसा आप जिस डायस पर हम लोग बैठे हैं ऐसा एक चबूतरा बनाए और उस पर सुंदर रंगोली और रंगोली वगैरह जो बनी है बहुत सुंदर घर बनाते हैं। 50 डिग्री टेम्परेचर की गर्मी में बिल्कुल भीतर से ठंडे होते हैं। कैसे लोकल आर्किटेक्चर ने इसको डेवलप किया वो भी सीखना चाहिए उनसे। उसके आगे जो चबूतरे से बने हैं दो, इनमें उनका इसे आज हम अंग्रेजी में रेन वाटर हार्वेस्टिंग कहते हैं, ये छत पे से गिरने वाला पानी और कोर्ट यार्ड में जो पानी गिरता है थोड़ा सा पानी, एक वर्ष में बेंगलोर में शायद 6-8 महीने पानी गिरता होगा, वहां पे 2 या 3 दिन की वर्षा है और इतना कम पानी गिरता है, वो सब पानी रोक कर वो अपने अपने घरों के नीचे सुरक्षित कर लेते हैं, एक एक बूंद रोकते हैं और उसको फिर वर्ष भर चलाते हैं, उसमें कोई बैक्टीरिया ग्रोथ नहीं होती, इतना अच्छा पानी होता है, बिल्कुल हमारी डिस्टिल वाटर की तरह। और यहां पर कोई सरकार या कोई सेंट्रलाइज सिस्टम कभी पानी लेके आसानी से जा नहीं पाएगा क्योंकि बहुत दूर दूर छोटे छोटे गांव हैं, पॉपुलेशन डेंसिटी भी इतनी कम है, 8 या 9 लोग प्रति वर्ग किलोमीटर, एक स्क्वायर किलोमीटर में 5 से 8 लोग रहते हो और पानी बहुत कम गिरता हो, 3 इंच से 9 इंच, वहां पर ऐसे घरों में इंतजाम करके लोगों ने रखा है बिना किसी बायलॉ के, बिना किसी आर्किटेक्ट के, अपना घर खुद बनाना और उसमें अपना पानी रोकना। पानी के मामले में पूरी तरह से स्वावलंबी समाज बना था, किसी और के भरोसे पानी अगर हम छोड़ेंगे तो हो सकता है हमको मिले नहीं, प्यास में हम फिर भटकते फिरे, तो लोग ये काम करते थे। अभी आपने कच्चे गांव का घर देखा और अगर आप महल भी देखेंगे तो राजा भी ऐसे ही पानी रोकता था, आप जैसी कोई बड़ा उद्योग होगा, बड़ी संस्था होगी, उसको भी अपना पानी वैसे ही रोकना है, ये पूरे छत का पानी कैसे रोक के नीचे जाएगा बताएंगे, और ये साल भर तक, एक साल तक कभी मानसून फेल हो जाए तो भी पानी इनके पास रहता था। ये वेंटिलेटर्स खोल के बता रहे हैं कि नीचे इनका, जैसे आज हम अपने घरों में ड्राइंग रूम और बेडरूम कहते हैं, इनका वाटर रूम भी होता था। अभी हमारे यहाँ बाथरूम वगैरह होता है जो पानी वेस्ट करता है लेकिन कलेक्ट करने वाला कोई रूम नहीं होता, तो इनके यहाँ वाटर रूम भी होता था, उसमें ये सारा इकट्ठा करते थे साल भर के लिए। बहुत बड़े बड़े भी इन्होंने स्टोरेज बनाए, ये एक है जो 3 करोड़ लीटर पानी इकट्ठा करता था एक शावर में, एक मानसून में। इसमें जो आपको एक बड़ा सा छत दिख रही है और जो दरवाजा दिख रहा है वो 6-7 फुट ऊंचा है और ये करीब करीब नीचे 40 फीट डीप स्ट्रक्चर है। 400 साल पहले कैसे बनाया, कोई सीपेज लॉस नहीं है इसमें, इसके भीतर 3 करोड़ लीटर पानी एक नहरों का सिस्टम बनाया था, आसपास पहाड़ी पर जो भी पानी गिरेगा सब फिल्टर होके साफ होके इसके भीतर जाएगा और इसमें पानी इकट्ठा होगा। एक साल तक इसमें 3 करोड़ पानी लीटर, और ये 400 साल से दे रहा है। आज हम जो बिस्लरी की बोतलें देखते हैं अक्सर बाजार में या किसी भी नाम से, तो 1 लीटर का मैं सोचता हूँ 12 रूपये 15 रूपये कितना देना होता है, 10 रूपये, तो 3 करोड़ को गुना कीजिए और 400 साल को गुना कीजिए, इतने का तो पानी प्रोड्यूस किया इन्होंने। अगर हम पैसे की टर्म्स में से देखें, संस्कृति और कला को भूल जाए, जो उसकी कैनल्स का सिस्टम है 400 साल पहले बनी, आज भी खराब नहीं हुई है, इनमें साल में एक बार पानी बहता है और फिर इसको साफ सुथरा रखा जाता है। हमारी तो 2 साल बनी सड़क टूट जाती है लेकिन 400 साल की कैनाल आपके सामने बिना किसी पैचवर्क के चलती हुई दिखती है। ये देखिए, ये पानी लेकर आ रहे हैं 3 के कनस्तर में और ये ऐसा लगता है कि खाली है कनस्तर, अगर आप ध्यान से देखेंगे पूरा ऊपर तक पानी भरा है, उसका आप रंग देखिए, स्वाद तो हम नहीं चख सकते लेकिन पूरा एकदम स्पष्ट आपको निर्जल निर्मल जल दिखाई देगा इसमें। तो 400 साल से इस तरह का पानी देना। ये टांके हैं, इनमें भी वर्षा का पानी रोकते थे, ये बिल्कुल पाकिस्तान की बॉर्डर पर हमारा आखिरी गांव है, इसके बाद उनकी बॉर्डर आएगी काफी देर बाद, तो आखिर के पॉइंट तक पानी का इंतजाम करके रखना। आज हम शहर के बीच में पानी का इंतजाम करना भूल गए हैं और तब हम अपनी बॉर्डर के बिल्कुल कॉर्नर तक इस काम को करना जानते थे। ये देखिए, आप कभी कभी समाज में नई टेक्नोलॉजी, नई बड़ी बड़ी बातें भी करना जरूरी होता है लेकिन अगर उसमें हम विवेक न रखें, सावधानी न रखें, तो हम पुराना काम भी नष्ट करते हैं और नया कुछ देते नहीं। जैसा 1805 के किस्से में मैंने रुड़की का बताया, ये राजस्थान कैनल नाम से राजस्थान सरकार ने एक बहुत बड़ी
कुछ मिलियन डॉलर योजना बनाई थी और इसमें पंजाब से हिमालय का पानी पंजाब के थ्रू लेकर राजस्थान आने की बात थी। लेकिन अगर ऐसा पानी आए और गांव-गांव में जाए तो कोई आपत्ति नहीं, कितनी भी कीमत पर आए, लेकिन फिर जाना चाहिए। ऐसा न हो कि हम आज ये कहें कि आप अपने घर के सब घड़े वगैरह हटा दीजिए, हम आपको चांदी के घड़े देने वाले हैं, मिट्टी के घड़े फोड़ दीजिए, प्लास्टिक के कंटेनर फोड़ दीजिए, स्टील के भी जो आप रखें वो छोड़ दीजिए, हम आपको चांदी का घड़ा कल देंगे और फिर हम दे नहीं, तो आपका भी सब गया और हम कुछ आपको जो प्रॉमिस कर रहे हैं वो दे नहीं पाए। तो उसमें पूरा का पूरा वाटर हाइसिन से भर गया नहर और वो उन गांव में पानी नहीं जा रहा जिस गांव को देने के लिए बनाई गई थी। तो लोगों ने वापस अपना पुराना सिस्टम किया, तो उनका पुराना सिस्टम हम तोड़ दें और नया प्रॉमिस करने के बाद इतने हम खराब हो जाए कि उनको पानी भी न दे पाए। तो ये उन्होंने फिर से अपने पुराने सिस्टम को ठीक करना शुरू किया, इसके विस्तार में अभी नहीं जाएंगे। ये देखिए 800 साल पहले बनी वाटर बॉडी जैसलमेर में, जब वो अपने प्राइम उस पर था, उसकी प्राइड तो बिल्कुल ताजमहल जैसे सुंदर पानी के काम, और इसको सबने मिलकर बनाया था। इस पे सत्यजीत राय की बड़ी अच्छी एक फिल्म भी है सोनार किला नाम से। ये सब जैसलमेर के तालाबों के चित्र हैं, कितने सुंदर हैं। पहले से जैसे तालाब, ये एक बहुत बड़ा तालाब 200 साल पहले बनाया जब हमारे यहाँ इंजीनियरिंग कॉलेज खुला भी नहीं था, और 18 गांव को आज इसका पानी इरिगेशन के लिए जाता है। अब ये इरिगेशन डिपार्टमेंट के हाथ में है, पर जिन्होंने बनाया वो इरिगेशन डिपार्टमेंट के लोग नहीं थे और उन्होंने उसको बहुत दिनों तक खुद मेंटेन किया, चलाया पूरा सिस्टम उसका, कैनाल का नेटवर्क। तो लोग इस अंग्रेज सरकार के ढांचे से पहले भी काम करना जानते थे और अपना समाज चलाते थे। उसमें ये देखिए, ये एक बावड़ी है और इसमें ये नीचे उतरने की सीढ़ियां हैं, इसमें अभी आप आधा उतरे हैं, इतने और नीचे जाएंगे तब आपको पानी का दर्शन होगा। ये देखिए अब पानी आया, तीन तरफ इस तरह का स्ट्रक्चर बनाया गया है और जितने बड़े हॉल में हम बैठे हैं लगभग इतनी बड़ी ये बावड़ी है। तो तीन दिशाओं में इस तरह की सीढ़ियां और चौथे में चार मंजिल की एक इमारत, और ये पानी ग्राउंड वाटर के लेवल पे वर्षा में ऊपर जाएगा तो कुछ सीढ़ियां डूब जाएंगी, फिर नीचे उतरेगा तो और निकल आएगी। बिल्कुल कला की तरह पानी का काम करना। ये यहां से आपको एक बावड़ी में और प्रवेश करना है, इसके बाद आप देखेंगे कि कैसे सुंदर काम कर सकते थे लोग। वो पेड़ आपको पीछे दिख रहे हैं वो ग्राउंड लेवल है, उसमें से आप इतना नीचे उतरेंगे अभी भी आपको पानी नहीं दिखेगा और ज्यादा नीचे जाना पड़ेगा। ये कितने साल पहले बनाया होगा? 11वीं शताब्दी। 1000 साल मोटे तौर पर, 1000 साल 900। और ये फोटो कब आपने ली होगी? ये 10 साल पहले के होंगे, पर अभी इसमें कुछ परिवर्तन आ गया है, कुछ एक दो लोग इसमें से नीचे गिर गए तो बहुत ही खराब रुचि कुरुचि के जंगले लगा दिए, उसमें फेंसिंग कर दिए बॉब वायर कैसी, कोई ध्यान नहीं रखा है इसमें। इन लोगों का चित्र है, मैं अक्सर इसको दिखा के कहता हूं कि ये हमारे इंजीनियरिंग का काम करने वाले लोग हैं, इन्होंने सबसे ज्यादा तालाब बनाए देश में, आज भी बनाते हैं, पर इनके पास कोई डिग्री नहीं है, अभी भी बनाते हैं। आपने मैग्सेसे का नाम सुना होगा, प्राइज जो है एशिया का नोबेल कहा जाता है, हमारे जिस मित्र को मिला उसकी टीम के लोग हैं ये राजेंद्र सिंह जी, और उन्होंने 7,500 वाटर बॉडीज बनाई है पिछले 10 साल में, और उनके इलाके में शायद एक वर्ष में 40,000 लोग बिना बुलाए उनका काम देखने आते हैं। यानी इसका मतलब रोज 100-200 लोग अभी अपन बैठे और 100 लोग और आ जाएंगे कि हम आपकी कंपनी देखना चाहते हैं, आप दिखाइए, बिना पूछे आएंगे क्योंकि हमने बड़ा नाम सुना है। तो इस तरह से इनको देखने के लिए जो लिस्ट आती है 40 की, उसमें शायद पिछले साल जिसको अंग्रेजी में नेम ड्रॉपिंग कहते हैं अगर आप उसकी छूट देंगे, तो प्रिंस चार्ल्स भी आए थे और बिना बुलाए आए थे, अपने आप आए। उन्होंने CNN की कोई डॉक्यूमेंट्री देखी इनके बारे में और वो हिन्दुस्तान आ रहे थे, तो उन्होंने कहा कि ये मेरी इटनरी में शामिल करो, मुझे यहां भी जाना है। तो फिर दो बड़े एयरफोर्स के हेलीकॉप्टर्स ने यहां पर हेलीपैड बना के दो बार तो रिहर्सल किया, खाली उतरे खाली गए क्योंकि अब भाई प्रिंस आएगा तो ये सब तो होगा, तो इन्हें क्या काफी धूल वगैरह उड़ी और वो फिर देखने आए। इनके यहां करीब करीब 4 घंटे रहे वो, जो उनके हिसाब से बहुत होता है, और देख के गए। अब उनको क्या एक छोटे से गांव में तालाब का काम देखने जाना, जो पूरी दुनिया में जिसका सूरज नहीं डूबता था, लेकिन
उनका सूरज नहीं डूबा, उन्होंने हमारा डुबाया, ये ध्यान रखना चाहिए। और अब वो शायद उनका सूरज भी डूब रहा है, तो उनको ऐसे कामों को देखकर लगता है कि हमको देखने जाना चाहिए, नहीं तो शायद कोई जरूरत नहीं थी उनकी। ऊंट गाड़ी का नाम आपने सब सुना है, बैलगाड़ी आप सब जानते ही हैं, डेजर्ट में ऊंट गाड़ी चलती है क्योंकि कैमल कार्ट, क्योंकि उसके पैर खास तरह से प्रकृति ने बनाए हैं, वो सॉफ्ट पेडिंग वाला है, वो वहां चलता है। लेकिन उसमें देखिए कि ऊंट गाड़ी में टायर किस तरह का लगाते हैं, ये देखिए एक आपकी जीप में से ऊंट गाड़ी दिख रही है और ये उसके टायर का क्लोजअप है। अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो इस टायर को आप पहचान सकते हैं, आप इस व्हीकल पे चले हैं, ये एलिमिनेट करते हैं, ये स्कूटर का नहीं है, मोटरसाइकिल का नहीं है, बस का नहीं है, एनी गेसेस, ट्रैक्टर का नहीं है जी, एरोप्लेन टायर। तो सबसे बैकवर्ड इलाका जिसको हम इलिटरेट मानते हैं, जिसको हम सोचते हैं कि कैसे इसको हम देश में आगे करें, ये तो सब बेकार लोग हैं, जाहिर लोग हैं, उनका क्या करेंगे, हम तो इतने आगे चले गए उनको लेके कभी आगे नहीं जा सकते। उनकी बुद्धि देखिए कि उनको सबसे अच्छा टायर ढूंढना है तो उन्होंने ये टायर ढूंढा, और ये गरीब माने जाते हैं, इसमें कोई सब्सिडी नहीं है, कोई ग्रांट नहीं है, उनको ये टायर पसंद आया, उन्होंने कहा कहीं से भी लेंगे, हम तो ऊंट गाड़ी में जहाज का टायर लगाएंगे। तो ये एक अपने काम में जब मजबूती आती है, आत्मविश्वास होता है, जैसा आप लोगों में आज एक समय में समाज में पूरे में रहा होगा, तब उसके ये चिन्ह हमको दिखाई देते। This talk begins with an emphasis on how the new Indian generation is contributing to India's growth. It delves into the history of the beginning of formal engineering education in India during British times. The journey narrates the story of how we moved from self-sufficiency of water during pre-British times to collapse of water structures during the British period. It explains how we lost confidence in traditional wisdom, reflected in the crumbling monuments which tell the tale. Dr. Mishra explains how the famines in the 18th century were linked to British control over water structures and how that led to the beginning of formal engineering education with the first engineering college at Roorkee. मैं आपको कुछ छोटी-छोटी ऐसी किस्से बताना चाहता हूं कि आज हम लोग कई बार ऐसा मानते हैं कि हमारा देश बहुत पिछड़ा है, अभी हम लोग इसमें कुछ तरक्की कर रहे हैं, इसको आगे कर रहे हैं, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं रहा होगा। आप लोगों ने सबने किसी न किसी तरह की कोई न कोई टेक्निकल एजुकेशन जरूर ली होगी, और मैं सोचता हूं आप में से बहुत सारे लोग आईआईटी से निकले होंगे, कुछ अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेजेस में गए होंगे। पिछली बार जब मैं इनसे पहली बार मिला एक महीने पहले, तो मैंने इनको थोड़ा अंदाज दिया था। आपके सामने मैं एक प्रश्न रखना चाहता हूं कि क्या आप में से किसी के ध्यान में ये है कि हमारे देश में पहला इंजीनियरिंग कॉलेज कब खुला होगा और कहां खुला होगा? आप लोग आज जिन इंजीनियरिंग कॉलेजेस में जाते हैं उसमें कुछ प्रसिद्ध आईआईटी हैं, जो दिल्ली, बंबई, खड़गपुर, चेन्नई, कानपुर, और अब शायद एक रुड़की का नाम भी जुड़ा है। इसके अलावा बहुत जगह जगह हमारे इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं, लेकिन क्या कभी हमने इस बात को सोचने की कोशिश की कि ये शुरू कैसे हुए? इतना तो स्पष्ट है कि ये अंग्रेज जब हमारे देश में आए, किसी भी उद्देश्य को लेकर आए, उस समय उन्होंने खोला होगा, पर कब खोला होगा? हमारे यहां सबसे पहले इंजीनियरिंग कॉलेज 1847 में खुला, 1847। तब हमारे यहां कोई अंग्रेज सरकार नहीं थी जो शिक्षा का कोई काम करना चाहती। उस समय ईस्ट इंडिया कंपनी नाम से जो उसका पहला हिस्सा था वो आया था, और हम सब लोग जो भी थोड़ा बहुत राजनीतिक तौर पर या सामाजिक तौर पर थोड़ा बहुत चेतना रखते हैं, हमें मालूम है कि ईस्ट इंडिया कंपनी यहां पर कोई डेवलपमेंट के लिए, कोई शिक्षा का विकास करने, हमें सुधारने के लिए नहीं आई थी। वो हमारे देश से कुछ पैसा निकालकर अपने देश में ले जाना चाहती थी, व्यापार करना चाहती थी, और व्यापार तो एक अच्छा शब्द है। एक तरह से शायद आपको अंदाज होगा कि आज से 200 साल पहले अंग्रेजी की डिक्शनरी में लूट नाम का शब्द नहीं था, वो हिंदी से गया है, क्योंकि हिंदुस्तान से लूट शुरू की। अंग्रेजी को जो देन है डिक्शनरी में, उसमें जंगल शब्द है, लूट शब्द है,
बंदोबस्त शब्द है. ऐसे अगर आप देखेंगे बीच बीच में कभी कभी अंग्रेजी अखबारों में इस पर कुछ न कुछ आता रहता है कि कौन से शब्द हिंदुस्तान से अंग्रेजी के संपन्नता के लिए गए हैं. 10-12 होंगे, 20 होंगे, लेकिन उसमें रूट बहुत प्रोमिनेंट था क्योंकि उनको उसके लिए कोई एक्सप्रेशन उससे अच्छा मिल नहीं रहा था जो हमारे यहां चलता था. जिस भाषा में हम उनको कहते थे कि आप लूट रहे हैं, वही उन्होंने अपनाया था. तो ईस्ट इंडिया कंपनी जब हमारे यहां आई है तो उसका काम लूट का था और वो अच्छे ईमानदारी से उस लूट को करते थे, उसमें कोई कसर नहीं रखते थे. बहुत सारे लोगों पर अभियोग चले हैं बाद में. आपको वो भी इतिहास मालूम है कि जो उनके सबसे बड़े अधिकारी रहे हैं उन पर उन्हीं के देश में जाकर मुकदमा चला कि तुमने इतना सारा भ्रष्टाचार, इतनी लूट कैसे की हिंदुस्तान में. तो उनके यहां भी कोई न कोई उस बात की चिंता करने वाले लोग थे. तो उस समय 1810 और 1805 के बीच में हमारे यहां अकाल पड़ा है. हमारे यहां हमेशा अकाल पड़ता रहा है, जहां भी पानी थोड़ा कम गिरा तो अकाल. लेकिन समाज ने उनको दुरुस्त करने के लिए, अकाल से निपटने के कोई न कोई इंतजाम किए थे. आज आप जिस शहर बेंगलोर में रहते हैं शायद पता चलेगा कि 100 साल पहले यहां पर 262 वाटर बॉडीज थी. तो एक शहर में इतने तालाब बनाने की क्या जरूरत थी, इसलिए उसकी पानी की जरूरत यहां से पूरी होनी चाहिए, उसको कहीं और से लाना ना पड़े, कभी वो कट हो जाए वाटर सप्लाई. तो ये गांव में शहरों में सब जगह इंतजाम था हमारे यहां. और ऐसा कहते हैं कि जब अंग्रेज आए हैं तब हमारे पास कोई 25 लाख तालाब थे. तो 5 लाख गांव का देश है तो औसत आप 5 तालाब एक गांव मान के मल्टीप्लाई करें, उसमें फिर शहर भी आ जाएंगे. बेंगलोर, दिल्ली, सभी जगह तालाब थे. तो ये जीवन को पानी से ठीक कर सके, उसकी प्यास बुझा सके, इस सबके लिए बनाए थे. ये किसी इंजीनियर ने नहीं बनाए थे, लेकिन जो बनाते थे वो इंजीनियर थे. इस पर आप ध्यान दें कि तब हमारे यहां इंजीनियरिंग कॉलेज नहीं था अंग्रेज आने से पहले, लेकिन 25 लाख तालाब बनाए थे. और भी दूसरे काम होते थे, अच्छे किले बनते थे, अच्छे महल बनते थे. आपने मैसूर का पैलेस वगैरह सब देखा होगा, मुझसे ज्यादा आप जानते हैं इस इलाके को. तो ये सब काम, या जिन जिन राज्यों से आप लोग आए हैं वहां पर पूरा सिविल इंजीनियरिंग का काम हुआ करता था, लेकिन कोई कोर्स नहीं होता था और कोई डिग्री नहीं होती थी लोगों के पास उसकी. स्वभाव से 20-50 साल के अनुभव से ये काम सीखते थे लोग और उसको करते थे. इसमें जब अकाल पड़ा तो उसकी काफी दुर्दशा होने लगी समाज की. उसका कारण यह था कि तब तक अंग्रेजों को आए, ईस्ट इंडिया कंपनी को आए, कुछ समय बीत गया था और उन्होंने पुराना सिस्टम तोड़ना शुरू कर दिया था. उसके बदले नया कुछ दिया नहीं था. तोड़ने की क्या जरूरत थी, मैं आपको मैसूर का एक उदाहरण बताता हूं क्योंकि हम लोग उसी धरती पर बैठे हैं. कि शायद दीवान श्री पुनैया का राज 1800 के आसपास रहा होगा. उस समय मैसूर स्टेट में करीब 40,000 तालाब थे, वाटर बॉडीज थी. और जब अंग्रेज आए हैं तो उन्होंने इन वाटर बॉडीज को अपने हाथ में लेना शुरू किया. क्यों लिया, उससे रेवेन्यू वसूल करेंगे, वाटर सेस वसूल करेंगे. तो अभी तक जो काम यहां का राजा नहीं करता था कि गांव के लिए तालाब बनाया है तो आप अपनी फसल उगाइए, अपना जीवन सुखी कीजिए और हमें उसमें से कोई पैसा नहीं चाहिए, तो वो अंग्रेजों ने पैसा लेना शुरू किया. आज हम एक डिपार्टमेंट को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, उसका नाम है PWD. और जब वो सेंटर में आता है तो उसका नाम CPWD बनता है. ये हमारे यहां पहले थे नहीं, ये अंग्रेजों ने यहां पर आने के बाद मैसूर के एक्सपीरियंस से इनको बनाया, इरिगेशन डिपार्टमेंट और PWD. तो इन लोगों ने तालाबों को लिया, उसमें से पैसा वसूल करना शुरू किया और उसमें इन्वेस्टमेंट बंद कर दिया. पहले जो पैसा आता था वो तालाबों की जो भी वियर एंड टीयर, कुछ टूट फूट होती थी, उस सब में लगाकर रिसाइकिल होकर वहीं के वहीं जाता था. तो इस तरह से अकाल अगर पड़े तो लोग उससे निपटना जानते थे. उनके पास इतना अपना, जैसे बैंक अकाउंट होता है आपका, FD होता है, जरूरत पड़ने पे तोड़ते हैं, करंट अकाउंट होता है, एक सेविंग्स होता है, ऐसे पानी के कई अकाउंट लोग रखना जानते थे. और उसमें जब बहुत बड़ा कोई संकट आता था तो फिर ये FD वगैरह तोड़ के उसमें से काम अपना शुरू करते थे अकाल के समय पर. तो जब ये 1805 का अकाल पड़ा है तब तक अंग्रेजों ने पुराना सिस्टम तोड़ दिया है और कुछ नया दिया नहीं है. तो लोगों के मरने की संख्या बहुत बढ़ी है.
अमर सिंह जी ने बहुत काम किया है बंगाल के अकाल पर, कभी आप लोगों को पढ़ने का मौका मिले तो जरूर देखिएगा, उनकी पूरी उस पर पूरी एक थीसिस है कि किस तरह से पुराने सिस्टम को तोड़ा गया और नया उसकी कोई जगह नहीं ले पाया तो लोग ज्यादा मरे। तो ये 1805 में जब लोग मरने लगे तो कई बार ऐसा होता है कि कुछ बुरे लोगों के बीच में कुछ अच्छे लोग भी होते हैं, तो इसमें एक थॉमसन नाम के बहुत अच्छे अंग्रेजी अधिकारी थे और वो कुछ पावरफुल भी थे, तो उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी के ऊपर के अधिकारियों को लिखा कि भाई यहां अकाल पड़ रहा है, अगर आप एक नहर बनाएंगे गंगा नदी से निकालकर, ये आज जिसको हम वेस्टर्न यूपी कहते हैं उस हिस्से में अकाल था 1805 या और उसके 5-7 पहले, तो उन्होंने कहा कि आप अगर एक नहर बनाएंगे तो ये किसानों को बहुत लाभ होगा और उनकी मृत्यु कम हो जाएगी, फसल भी बचेगी। फिर उन्होंने कहा कि शायद आपको इसमें कोई रुचि नहीं होगी कि लोग मर रहे हैं तो मरने दो, हम तो लूटने के लिए आए। उन्होंने कहा अगर आप ये नहर बनाएंगे तो आपको वाटर का सेस बहुत मिलेगा, अगर आप 1,000 पाउंड खर्च करेंगे तो आपको 5,000 पाउंड वापस मिल जाएगा इतने साल में, और इससे जरूर आपकी आंख में चमक आनी चाहिए क्योंकि आप पैसा कमाने आए। तो सचमुच उनके इस एक सेंटेंस के कारण, एक वाक्य के कारण ये तय हुआ कि हाँ भाई ये तो बहुत अच्छा काम है, नहर बनानी चाहिए। तो 1805 में हमारे यहाँ कोई इंजीनियर नहीं है, कोई इरिगेशन डिपार्टमेंट नहीं है, लेकिन ये 200 किलोमीटर लंबी नहर लोगों ने बनाई है पूरी की पूरी, और उनके पास कोई डिग्री नहीं है 5 साल की, लेकिन शायद उनके पास 500 साल का एक एक्सपीरियंस था। और ये नहर बनाने में एक बहुत बड़ा चैलेंज ये था कि उसको एक नदी को क्रॉस करना था, नदी सूखी है, नहर में गंगा का पानी उससे कई गुना ऊपर से निकालना है, तो जिसको आप अक्वाडक कहते हैं वो उनको बनाना था। इन लोगों ने सोचा कि ये गांव के अनपढ़ लोग अक्वाडक तो बना नहीं पाएंगे, तो मैं आपके सामने निवेदन करना चाहता हूं कि उस समय अंग्रेजी के स्कूल्स भी नहीं थे 1800 में, आज से 200 साल पहले, और हिंदी के भी स्कूल नहीं थे, कोई प्राइमरी एजुकेशन जैसी कोई चीज नहीं थी, लेकिन लोग अपने अनुभव से सीखते थे। तो उन्होंने इस अक्वाडक को बनाने में कोई कसर नहीं रखी और वो डिजाइन हो गई अच्छे से। और ये भी आपको याद दिलाऊं कि 1800 में हमारे देश में बिजली नहीं थी, आज तो हमारे चारों तरफ इतने बल्ब लगे हैं, इतनी रोशनी हो रही है। 200 साल पहले की आप कल्पना करें तो राजा के महल में, सबसे बड़े उद्योग में, सबसे छोटी झोपड़ी में कहीं भी बिजली नहीं है, और सब लोग अपने अपने ढंग से केवल प्रकाश में जितने देर नेचर देती है प्रकाश उतने देर काम करते हैं, बाकी समय में लालटेन वगैरह का उपयोग है। तो बिजली न होने से सीमेंट भी नहीं थी, क्योंकि आपको उस स्टोन को ग्राइंड करने के लिए बड़ी मशीनें चाहिए, तो जो गारा और चूना हम जिसको ट्रेडिशनल बिल्डिंग मटेरियल कहते हैं उसमें से लोगों ने इस अक्वाडक को बनाया था पूरा का पूरा। और जब ये नहर उसके क्रॉस करेगी तो लोगों को लग रहा था कि ये कोलेप्स हो जाएगी, लेकिन वो कोलेप्स नहीं हुई। आपने मैसूर में, कर्नाटक में, बेंगलोर में कुछ कभी कभी सरकारी या नए गैर सरकारी मकानों को गिरते भी देखा होगा, कोई ना कोई उसमें डिजाइनिंग में फॉल्ट हो जाए या कुछ करप्शन हो जाए, लेकिन ये नहर 1805 से लेकर आज तक चल रही है, 200 साल में ये नहर कोलेप्स नहीं हुई है अभी तक। इसके बारे में ये कहा जाता है कि ये बहुत अच्छे से बनाई गई और आज भी लोगों के काम आ रही है। तो जब ये नहर पूरी कंप्लीट हुई तो थॉमसन साहब के मन में आया कि ऐसे लोगों को अगर हम यूरोप का थोड़ा सा अर्थमेटिक और कुछ और सिखा दें तो ये परफेक्ट इंजीनियर्स बन सकते हैं एम्पायर के एक्सपेंशन के। तो उन्होंने एक रिकमेंडेशन भेजा लंदन कि आपको एक छोटा सा इंजीनियरिंग कॉलेज खोलना चाहिए यहां पर, और वो कॉलेज कहां खोलना चाहिए तो उन्होंने कहा रुड़की में, नहर के किनारे पर, जिन लोगों ने काम किया उसी जगह कॉलेज बनाना है। तब तक ईस्ट इंडिया कंपनी ने हमारे देश के 5 बड़े शहर देख लिए थे, वो बम्बई से परिचित थे, कलकत्ता से परिचित थे, मद्रास जानते थे, दिल्ली जानते थे, लेकिन उन्होंने इंजीनियरिंग कॉलेज एक गांव में खोला। और 1800 में रुड़की की आबादी कितनी होगी मुझे पक्का नहीं मालूम, लेकिन लोग बताते हैं कि 500 से 700 के बीच में आबादी होगी। तो पहला इंजीनियरिंग कॉलेज एक छोटे से गांव में खोला गया, और इसलिए खोला गया कि जिनको हम आज अनपढ़ मानते हैं उन लोगों को अंग्रेज इंजीनियरिंग पढ़ाना चाहता था। आज जैसे हमारे पीएमटी के एंट्रेंस एग्जाम होते हैं, कोचिंग होती है, आईआईटी की होती है, तब वैसा कुछ नहीं है। उसके अगर आप शुरू के इतिहास के पेजेस देखेंगे तो उसमें लिखा है कि प्रिंसिपल छात्र से बात करेगा सीधे इंटरव्यू, और देखेगा कि उसको हिंदी या फारसी आती है,
और पानी के काम में उसकी दिलचस्पी है बस। उसने 10+2 भी नहीं लिखा क्योंकि तब ये शब्द ही नहीं चला था, स्कूल ही नहीं है प्राइमरी स्कूल, 8वीं फेल या पास भी नहीं लिखा है, ये भी नहीं लिखा है कि अक्षर ज्ञान आता है कि नहीं, लिटरेट है कि नहीं है, केवल कहा कि पानी के काम में रुचि हो, हिंदी और फारसी आती हो। तो आप ये देखेंगे कि हम 200 साल में इस इतिहास को भूल गए। और ये बात मैं आपके सामने इसलिए रखना चाहता हूं, एक और छोटा सा किस्सा इसमें जुड़ता है कि जब इन्होंने ये कैनाल का एक्वाडक्ट डिजाइन किया, जो बिल्कुल अंग्रेज को लगता था कि पानी छोड़ेंगे और गिर जाने वाला है, वो तो शायद गिरने का इंतजार कर रहे थे कि गिरेगा तो हम कहेंगे कि तुम बुद्धू लोगों के भरोसे हमने ये काम किया, लेकिन वो गिरा नहीं। और लोगों ने ये कहा कि इसकी रखवाली करने के लिए हमको इस पे 4 शेर की मूर्तियां बिठानी है, सिंह उसकी रखवाली करेंगे, रक्षा करेंगे। आपने यहां पर सब जगह देखा होगा जो प्रमुख काम होते हैं राज परिवार के या लोगों के, समाज के, उसमें कोई ना कोई मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा जरूर की जाती है। आपके यहां भी चलन होगा, नॉर्थ में भी है, साउथ में भी है। तो अंग्रेजों ने कहा कि भाई नहर बनाने के लिए तो हम पैसा दे सकते हैं, हम ये शेर की मूर्ति उर्ति बनाने के लिए नहीं दे सकते। तो इन्होंने बहुत आग्रह किया कि बिना प्राण प्रतिष्ठा के नहर की सुरक्षा नहीं होगी, उसको सुंदर एक मंदिर का रूप देना जरूरी है। जो आज के इंजीनियरिंग जब डैम्स वगैरह बनाते हैं तो हम इस बात का ध्यान नहीं रखते, पर उस समय लोग अपनी संस्कृति से जुड़े थे, तो उन्होंने कहा कि हमें तो ये जरूर चाहिए, ये काम कीजिए आप। तो उन्होंने कहा अच्छा एक प्रोटोटाइप बना के दिखाओ, वो अच्छा लगेगा तो हम पूरा प्रोजेक्ट सेंक्शन करेंगे। बिल्कुल फेयर इनफ, आप भी किसी को यही कहेंगे कि पहले करके दिखाओ एक नमूना। वो इतनी सुंदर मूर्ति बनाई इन कारीगरों ने कि वो अंग्रेज अधिकारी ने कहा कि ये तो मेरे बंगले पर रख दो, अब 4 और बनाओ तुम। तो जहां 4 शेर की मूर्ति बनी, वो शेर की मूर्ति काफी बड़ी है, एक जितना आपका डायस है ऐसे पत्थर की, इतनी बड़ी मूर्तियां हैं, इतनी ऊंची जितना ये आपका लाइट वगैरह का इंतजाम। तो फिर 4 मूर्तियां और बनाई गई। इसमें जो बात आज लोगों को चौंकाती है वो ये है कि इंग्लैंड में एक चौराहा है, मैं नहीं गया हूं, मैंने नहीं देखा, लेकिन आप लोग तो हर कभी जाते होंगे, ट्रफलगर स्क्वायर में काले शेरों की मूर्तियां हैं। वो मूर्ति 19 साल बाद रुड़की की मूर्तियों के बाद रुड़की की प्रेरणा से बनाई गई है, और अभी हम लोग उसको इसलिए देख सकते हैं कि कोई एक शायद मयूर शूटिंग से किसी का विज्ञापन आता है, उसमें वो मूर्तियां दिखाई जाती है, कोई एक क्रिकेटर के पीछे वो 4 शेर बैठे हैं वगैरह वगैरह। वो काले रंग की है, उनको बहुत अच्छे से उन्होंने साफ सुथरा रखा है, और रुड़की की 4 शेर की मूर्तियां दुर्भाग्य से कूड़े खाने में बदल दी गई है, उसमें सब कचरा अचरा फेंक दिया है, और अभी लोगों का ध्यान ऐसी चीजों से हट गया है। तो मैं आपके सामने इस किस्से से ये रखना चाहता हूं कि अगर हमें इस देश को आगे ले जाना है तो उसमें आप जैसे प्रतिभाशाली लोग तो चाहिए ही, उसमें तो कोई शक है ही नहीं, कोई संदेह नहीं, लेकिन हमें अपने देश के सब लोगों पर पूरा विश्वास रखना पड़ेगा कि एक समय में तुम भी कुछ जानते थे। ऐसा नहीं है कि कोरी स्लेट है, क्लीन स्लेट है, 0 लिखा हुआ है, सब पर कुछ न कुछ लिखा था, अभी की किसी दौर में थोड़े आगे पीछे हो गए हैं, तो हम तुमको साथ लेके चल सकते हैं। उनकी प्रतिभाओं को फिर से अगर उसमें थोड़ी धूल लग गई है तो कुछ हमको झाड़ू पोछा करना पड़ेगा, थोड़ा सा वाइपर लगाएंगे, कुछ ना कुछ करेंगे, लेकिन ये प्रेम के साथ जितना करेंगे, उनको प्रतिष्ठा देके करेंगे तो हो सकेगा। इस इंजीनियरिंग कॉलेज के बारे में मैं इतना और आपको बताना चाहूंगा कि जब हिन्दुस्तान में, हमारे देश में ये पहली बार रुड़की में इंजीनियरिंग कॉलेज खुला 1847 में, उस समय इंग्लैंड में भी वैसा कोई कॉलेज नहीं था। तो न सिर्फ ये भारत का पहला इंजीनियरिंग कॉलेज था, वो इंग्लैंड का भी पहला इंजीनियरिंग कॉलेज था जो कि किसी और धरती पर खोला गया था। और ये तय हुआ था कि वहां से भी एक छात्रों का बैच यहां भेज दिया करेंगे जिनको इसमें थोड़ी रुचि होगी। तब इंजीनियरिंग पढ़ने के लिए लोग ऐसे नहीं भागते थे जैसे आज भागते हैं, तब ह्यूमैनिटीज का जोर था, राज परिवार एबिलिटीज, जो बड़े परिवार होते थे संपन्न, वो अपने बच्चों को बिथोवन, शेक्सपियर के, भाई तुम नाटक देख करो, कुछ कुछ इस कला और संस्कृति की तरफ ले जाना चाहते थे। और इंजीनियरिंग का काम वो मानते थे ये कारीगरों का है, थोड़ा नीचे के दर्जे का है, इसमें संपन्न लोगों को जाने का कोई आवश्यकता नहीं है, ये तो नट एंड बोल्ट का काम है, ये दूसरे लोग करेंगे तुम्हारे लिए।
तो उनके मन में यह था, इसलिए इंजीनियरिंग कॉलेज इंग्लैंड में भी नहीं था। और ऐसा कहते हैं कि जिन देशों का हम लोग कभी कभी अपने मन पे डर रखते हैं कि जापान, साउथ कोरिया, चीन तो अभी आया उस रेस में, इनमें से किसी जगह ऐसी कोई चीज नहीं है। और रुड़की इतना बड़ा अट्रैक्शन बना, बाद में मुझे ये भी किसी ने बताया जब मैं इस पर कुछ थोड़ा बहुत पढ़कर कुछ काम किया कि अमेरिका में भी ऐसी कोई चीज नहीं थी। और एक समय में युद्ध जब हुआ है कुछ थोड़ा हमारे यहां बलवा वगैरह, जैसे 1847 में कॉलेज खुला और 57 में गदर हुआ, तो ये कॉलेज बीच में कुछ दिन के लिए बंद किया गया और वो मुझे अभी पक्का और करना है, तो कुछ दिनों के लिए उसको इंग्लैंड में शिफ्ट किया गया। हमारे यहां का कॉलेज उठा के वहां ले गए कि अब वहां पे कोर्सेज चलेंगे, पहले वहां के बच्चे यहां पढ़ने आते थे, फिर यहां का वहां भेज दिया। इस तरह से ये इतिहास हमें थोड़ा सा अपने समाज के बारे में ये बताता है कि एक समय में हम लोग किसी से कम नहीं थे। और मैं तो ऐसा मानता हूं आज आप लोगों के बीच में आकर कि आज भी हम लोग किसी से कम नहीं है। The talk was followed by an interaction between the audience and Dr. Mishra. Here are a few snippets of the conversation. जैसे आपने तलाब की बात की, एक समुदाय के लिए बनाया, समुदाय ने मिलकर बनाया उसको, उसके बाद ये पावियां बनी जो कि एक व्यक्ति विशेष के लिए बनी होगी या एक छोटे से कुटुंब के लिए, परिवार के लिए बनी होगी। तो ये जो तालाब बने या जो ये बनाई गई, उसके बाद ये पावड़ी क्यों बनाई, क्या इसके पीछे भी किसी जाति प्रथा का या नहीं? ऐसा नहीं। अभी हम लोगों के मन में थोड़ा जाति प्रथा का ज्यादा प्रश्न आता है। समाज में हमेशा प्राइवेट ओनरशिप और पब्लिक प्रॉपर्टी दोनों के बीच में संतुलन बना के रखा गया। आपकी अपनी कार हो सकती है, चाहे वो छोटी हो या बड़ी हो, और पब्लिक सिस्टम मेट्रो से लेके बस का हो सकता है, दोनों चल सकते हैं। मोटे तौर पर 18th सेंचुरी हमारा डिवाइडिंग लाइन है, एक तरह का वाटरशेड पीरियड है, जिस समय हमारा अपना कॉन्फिडेंस खत्म हुआ और हमको हर चीज में ऐसा लगने लगा कि अब हम गुलाम हो गए हैं। तो हम मन से भी गुलाम हुए। एक तो फिजिकल गुलामी होती है कि हमको चेन से बांध दिया, हमारा मन भी इसमें से निकल गया और फिर बहुत दिनों तक हम उस कॉन्फिडेंस को वापस नहीं ला पाए। आजादी भले ही मिल गई हमको, अभी हमको लगता है कि हम हर चीज में पीछे ही होंगे। आप जैसे लोग नए आएंगे तो पूरी दुनिया में कुछ न कुछ नया झंडा लगना चाहिए। आई वुड लाइक टू थैंक बोथ यू फॉर कमिंग हियर। सी व्हाट आई हैड, व्हाट आई वाज टेलिंग इन द मॉर्निंग वाज व्हाट वी डन इन बैंगलोर टू कलेक्ट पीपल्स इंटरेस्ट इन So when we actually sent out the survey questionnaire, we found quite a few people were interested in working for the environment. Yes. That is why I really thought that this would be relevant for us, because we could actually track down those people and really get them involved in this. Because you know, we had arranged it in 3-4 areas. We'd said environment, we'd said old age, we'd said education, yes, children. So there were quite a lot of people actually who had said that they want to work on environmental causes. That is really, you know, what. बहुत अच्छी बात है जी। तो हमको मतलब ये काफी यूजफुल रहेगा अगर आप ये बताएं कि हमारे जैसे कंपनी में जैसे यहाँ लोग हैं, वो कैसे हेल्प कर सकते हैं, उस पर अगर आप 5-10 मिनट मतलब हमको। नहीं, मुझे तो लगता है इस पर रोहिणी जी ज्यादा अच्छा बोल सकेंगे। अभी उन्होंने संकेत भी किया कि ग्लोबलाइजेशन और लोकलाइजेशन में हम लोगों को जो ध्यान देना चाहिए, जिस नगर में हम रहते हैं उसमें पर्यावरण का क्या सुधार हो सकता है, कम से कम सुधार ना हो तो जिस दिन हमें ठीक लगे उस दिन के बाद से हम उसको बिगड़ने तो ना दें। एक ऐसी हम शक्ति खड़ी करें, एक दिन में हम नहीं कर सकते, बहुत बिगाड़ने वाली ताकतें बहुत तेज हैं, हमसे कहीं ज्यादा संगठित हैं, उनकी अपनी एक स्ट्रांग लॉबी है, उसके पीछे कुछ उनके लॉजिक है, कुछ कोड वर्ड भी होंगे, हम तो डेवलप करना चाह रहे हैं इसलिए ये तो पेड़ कटेंगे, सड़क चौड़ी करनी है तो पेड़ काटना ही पड़ेगा, फिर पेड़ काटने के बाद दोबारा लगाने नहीं वाले, वो सड़क चौड़ी करना कितना जरूरी है। आप में से जिस तरह की कंपनी में आप लोग काम करते हैं, आपके लिए पूरा विश्व छोटी सी दुनिया है आज, और आपको कई बार बाहर जाना पड़ता होगा। मुझे ये पता चला कि यूरोप में अब सड़कें चौड़ी करने के बदले सकरी करने का काम चल रहा है, छोटी सड़कें कर रहे हैं, जो सड़कें बड़ी बन गई थी
उनको काट के छोटा किया जा रहा है, कभी हम सोच सकते हैं ऐसा? तो जैसा हम देख रहे हैं विश्व को, केवल वही विश्व नहीं है, उसमें कई घटनाएं समानांतर हो रही है। उन्होंने देखा कि जितनी चौड़ी सड़कें की उतनी ज्यादा रफ्तार बढ़ाई लोगों ने, गति बढ़ाई और एक्सीडेंट्स होने लगे। तो अब वो शहरों की सड़कों को, हाईवेज को नहीं, शहरों की सड़कों को काट के आधा कर रहे हैं कुछ हिस्सों में, कि गति कम हो जाए। आप आधा घंटा पहले चलिए अपने घर से दफ्तर के लिए, लेकिन आप सिंगल लेन में चल सके, एक दूसरे को ओवरटेक नहीं करें, लोगों को मारे नहीं। नहीं तो कई जगह ये हो रहा है कि शहरों में ज्यादा एक्सीडेंट होने लगे। तो कोई ना कोई समस्या आती है तो समाज उसका कोई ना कोई फिर रिस्पॉन्स देता है। हमारे यहां अभी रिस्पॉन्स देना बंद हो गया है। आपने देखा होगा जब बाहर जाते हैं तो हॉर्न की आवाज बिल्कुल नहीं आती। हमारे यहां तो रेड लाइट ग्रीन हुई नहीं कि सब के सब पूरा उस पर चिपक जाते हैं हॉर्न पर, जल्दी से जल्दी निकलना है। तो ये सब चीजों के बारे में, जिस तरह से शहर की हरियाली, पानी के आपकी वाटर बॉडीज बेंगलोर की इतनी सुंदर थी, गई है धीरे धीरे, तो आज अगर हम इन चीजों को लेकर कोई बातचीत शुरू करेंगे, थोड़ा संगठित होंगे, तो मुझे नहीं लगता कि अखबार और सरकार इस पर हमारा असर नहीं पड़ेगा, अवश्य पड़ना चाहिए। जी अच्छा, जी जी जी, बहुत अच्छा। जोधपुर से है तो आप? अच्छा अच्छा, अकबर तक देखिए आपने, तो आपको इनके इनको अपने मित्रों को और बताना चाहिए। जी ऐसा है कि जब हम लोग उस दिशा में सोचना प्रारंभ करते हैं तो वो कनेक्शन आते हैं, नहीं करते तो नहीं आते। मैं एक बार ये जो बंगाल की IIT है उसमें इसी विषय पर बोलने के लिए बुलाया गया था, तो मैंने यहां से शुरू किया था। उसके बाद उनके जो डायरेक्टर थे, डीन थे, पूरा उनका जो फैकल्टी, उन्होंने कहा हम लोगों ने तो सबने रुड़की देखी, हमें कभी ये मालूम ही नहीं था। तो इसका मतलब है कि हम इंजीनियरिंग करते हैं लेकिन अपने समाज की इंजीनियरिंग पढ़ना भूल जाते हैं। तो ये हमारा दोष नहीं है, आप आ गई तो आपको बताना चाहिए था दूसरे मित्रों को, रुड़की में जो पहली बार पढ़ने जाए उसको बताना चाहिए। एक शाम को सब नए मित्रों के स्वागत में अगर कोई पार्टी रखी जाए, कोई डिनर रखा जाए, कहें कि ये क्या इतिहास है रुड़की का, 15 मिनट लगेंगे डायरेक्टर को बताने में, लेकिन हम उस सबसे अपनी रस्सी काट लेते हैं और हम सोचते हैं कि हमें कुछ और करना है। जी आप जोधपुर के बारे में कुछ हमको नई जानकारी देंगे। जी बिल्कुल, कानून हर चीज का बना है लेकिन दुर्भाग्य से कानून बनता है उसको तोड़ने के लिए, ये बड़ी विचित्र बात है। अहमदाबाद में कुछ हाईकोर्ट में से मुकदमे किए गए, पब्लिक लिटिगेशन, उसमें ये बातें सामने आई कि सरकार एक भी वाटर बॉडी की 1 इंच जमीन कम नहीं कर सकती, पर किसी ने नहीं माना क्योंकि सरकार को लगता है उससे शक्तिशाली तो कोई चीज नहीं है, वो तो कोई भी कानून बना भी सकती है और तोड़ भी सकती है खुद। तो उनको जज वगैरह को यह कहना पड़ा कि आप इस हिस्से को नहीं छू सकते। इसी तरह की चीजें यहां भी लोगों को याद दिलाई जा सकती है। कानून तो इसमें आपको केंद्र से लेकर राज्य स्तर तक मिलेंगे, उनमें कोई कमी नहीं होगी। और अगर नहीं है कानून तो हम लोगों को इतना विश्वास रखना पड़ेगा, आत्मविश्वास, कि हम इस अच्छे काम के लिए कानून बनवा भी सकेंगे। कोई अगर उदाहरण पेश करेंगे तो जरूर बनेगा। Just phrase that question. I think one of our worries, all of us who are concerned with natural resources, the language in the water sector has become very bitter. Either I'm for privatize, anyway nobody can privatize water. You can privatize the distribution of water. How can water cannot be privatized? But the language has become bitter. How can we create a middle ground where dialogue happens and not accusation? जी देखिए ऐसा है कि हम लोगों का जो छोटा सा सीमित अनुभव है वो पानी जब समाज के हाथ में था उसका है, और अभी भी कई जगह सौभाग्य से पानी समाज के हाथ में है। ये जो आपका प्रश्न है, जो आपका डायलमा है, ये शहर में बहुत तेजी से उभरा है और उसके पीछे एक बड़ा कारण ये है कि प्राइवेटाइजेशन या नेशनलाइजेशन ये शब्द है जो राजनीतिक रंग पर चढ़ते हैं कभी कभी।
एक समय में बैंकों का नेशनलाइजेशन करने के पीछे सरकार भी पागल थी और जनता भी उसको वोट देना चाहती थी इसी बात के लिए कि अरे ये तो लोगों की सरकार है, ये बैंकों को नेशनलाइज कर रही है, सेठों के हाथ से, सरमाएदारों के हाथ से चीन के गरीबों को दे रही है। 20 साल लगे ये बात को समझने में कि गरीबी के हाथ में बैंक नहीं आए हैं। अब उनको फिर से हम सोच रहे हैं कि लोगों को जिनके थे उनको वापस करो, जो जो चीज दे सकते हो। तो तय ये करना है कि निर्णय इसके बीच में हमको संतुलन रखना है। जो हमारी दुविधा है कि सरकार का बुरा और निकम्मा विभाग पानी चलाए कि निजी लोग चलाए। अभी हमने देखा कि सरकार के हाथ में पानी आया तो डिस्ट्रीब्यूट ही नहीं हो पाया, कलेक्ट तो हुआ ही नहीं। कलेक्शन में तो अभी आपने बताया कि वाटर बॉडीज सब नष्ट कर दी, जो कुछ बची है उनको लाके कैसे बांटना, हमारे घर तक पानी पहुंच सके, जो कि हमारा एक अधिकार भी है और सरकार का एक कर्तव्य भी है। दोनों पक्ष से देखें तो एक अत्यंत आवश्यक काम है। वो नहीं हो पाया तो सरकार ने कहा अच्छा चलो हम इसको प्राइवेट हाथों पे देते हैं। अब आपने देखा कि प्राइवेटाइजेशन जिन जिन चीजों का हुआ है, क्या वो सब कुछ बिल्कुल सुधर गया है? तो न तो इसका ये आंसर है, इसको हम बिल्कुल ब्लैक एंड व्हाइट में नहीं दे सकते, बहुत सारे शेड्स इसके बीच में होंगे। लेकिन पानी का काम आज जिस हालत में है, इस हालत में तो ये टिकने नहीं वाला, चाहे सरकार के हाथ में हो चाहे प्राइवेट लोगों के हाथ में हो। दुनिया में इस पर कई जगह काम हुआ है, बहुत सारे उदाहरण है, आप नेटवर्कों पे देखेंगे कि कुछ लेतानी अमेरिका के देशों में प्राइवेटाइजेशन हुआ और लोगों का गुस्सा इतना जल्दी बढ़ गया, इतना क्रोध सड़कों पर आ गए, दाम 5 गुना हो गया, 10 गुना हो गया, तो सब लोग ये पानी की कीमत नहीं बर्दाश्त कर सकेंगे। प्राइवेटाइजेशन अगर होता हो, सरलता के लिए हो, सुविधा के लिए हो, अच्छे प्रबंध के लिए हो, जरूर जहां जिस विषय में हो सकता है वहां करके देखें। लेकिन अगर ये केवल लाभ कमाने के लिए हो, जिसमें हमने बात शुरू की लूट के लिए हो, एक और नया शब्द हम अंग्रेजी की डिक्शनरी को पानी के नाम पे देना चाहे, तो ये काम चलेगा नहीं, इसका विरोध होगा और लोग इसमें बिल्कुल सड़कों पे उतरेंगे और सही उतरेंगे। और जो लोग कभी नहीं उतरते, आप जैसे लोगों को भी उतरना पड़ सकता है अगर पानी का दाम 5 गुना हो जाए और फिर भी मिलना बंद हो जाए। Similar presentation from President Abdul Kalam. It was in circulation among emails that following in the place of salary, what will be given 50 years down the road? I have one question. One is, does your movement also take desalination from seawater as part of the movement? Ji. Because as going forward, maybe 20, 30, 40 years, situation could be much, much more. जी बिल्कुल, आपने ठीक चिंतन व्यक्त की। मैं हिंदी में जवाब देने का प्रयत्न करूंगा, आप शायद समझ सकेंगे। इसमें कोई संदेह नहीं कि समुद्र में जितना पानी है उतना मीठा पानी धरती पर है ही नहीं, बहुत थोड़ा सा, एक बूंद बराबर मीठा पानी है और फिर समुद्र बराबर नमकीन पानी है। हम सभी के मन में ये चिंता रही है कि कैसे समुद्र का पानी मीठा बन जाए तो बहुत ही अच्छा होगा, पर अभी तक मैंने बनने का व्यवहारिक तरीका नहीं देखा है। दुनिया में कुछ इन्हें गिने ऐसे उदाहरण हैं, गल्फ कंट्रीज में जरूर कुछ किया है उन्होंने, पर उनकी आपको परेशानी भी समझनी पड़ेगी कि उनके पास मीठा पानी बचा ही नहीं है। डेजर्ट में बहुत है, उनके यहां भी डेजर्ट है, पर उन्होंने पिछले 20-25 साल की अमीरी में वो सब तोड़ दिया। अब उनके पास इतना पैसा आया है कि उनको लगता है कि हम आइसबर्ग भी मंगा सकते हैं टो करके, तो क्या दिक्कत है, समुद्र का पानी मीठा कर सकते हैं। तो ये इतनी कॉस्टली टेक्नोलॉजी है, कोई कह सकता है कि भाई कल तक तो टेलीविजन भी बहुत कॉस्टली होता था, मोबाइल फोन भी बहुत कॉस्टली होता था। हमने जब पहली बार मोबाइल सुना था तो शायद 30,000-40,000 का हुआ करता था। मैं इंडियन एक्सप्रेस के एक चीफ एडिटर या वहां तो एडिटर इन चीफ कहलाते हैं, उनका नाम बड़ा विचित्र है, उनके बारे में मुझे किसी ने किस्सा सुनाया कि उनको इंडियन एक्सप्रेस मैनेजमेंट रखना चाहता था, तो जो उनसे नेगोशिएट हुआ बातचीत, तो उसमें उन्होंने कहा सेलफोन भी देना। आजकल तो मैं सोचता हूं कि सब्जी वाला बिना मांगे ले लेता होगा, तो एडिटर इन चीफ को सेलफोन मांगना पड़ा था। अभी सब जगह आसानी से उपलब्ध है, तो कल समुद्र के पानी को मीठा करने की ऐसी कोई टेक्नोलॉजी सस्ती हो जाए तो हम लोग निश्चिंत होकर सो सकते हैं।
हमारे मूवमेंट वगैरह की कोई जरूरत नहीं, पर मुझे नहीं लगता कि ये काम हो पाएगा। दूसरा, पुणे में कोई एक वैज्ञानिक है, मैं उनका नाम भूल रहा हूं, क्षमा चाहता हूं, उन्होंने कोई बायोटेक पे से कोई एक बहुत छोटी सी चीज बनाई जी, इतना सा एक कैप्सूल नुमा वो देते हैं कि आप इसको एक बड़े किसी पात्र में जिसमें खारा पानी हो समुद्र का उसमें डाल दीजिए और ये 24 घंटे में उसको मीठा कर देगा और उसके बाद फिर वो पानी आप इस्तेमाल कर लीजिए, ये कैप्सूल वहीं पड़ा रहेगा, दोबारा और भर दीजिए उसमें 1000 लीटर डाल दीजिए, 5000 लीटर डाल दीजिए, वो फिर साफ हो जाएगा। उस कैप्सूल की कीमत 5000 रुपए है इतने से की, फिर भी मैं सोचता हूं कि बहुत सस्ता, अगर सारा पानी खारा मीठा हो जाए तो हम तो उसको 12-12 रुपए में बिस्लरी में भर भर के बेच भी सकते हैं समुद्र से। तो वो अभी कितना चला है, इस सब की कोई टेस्टिंग हो पाई है कि नहीं, पक्का नहीं है। पर मेरा आपसे निवेदन है कि जब तक समुद्र का पानी मीठा बनाने की कोई कोशिश होती है, तब तक जो हमारे पैर के नीचे का पानी है जी, लोकल जहां समुद्र में है वहां तो हमको इसी मीठे पानी की तलाश करनी पड़ेगी, इसको प्रिजर्व करना पड़ेगा, बेंगलोर की वाटर बॉडी बदलानी पड़ेंगी। चेन्नई और बम्बई को हम कह सकते हैं कि तुम अपनी वाटर बॉडीज में मॉल बना लो, चाहे जो कुछ करना हो, तुम्हें मीठा पानी समुद्र से मिल जाएगा। दूसरा, आपने जो सैलरी वाली बात कही, मैं आपको बताता हूं कि सैलरी भी जैसे आपने उदाहरण दिया कि पानी में देनी पड़ सकती है, सैलरी शब्द कैसे बना, अगर इसमें आप अंग्रेजी की डिक्शनरीज में जाएंगे या जो इस तरह का काम करने वाली जिससे हमको उन शब्दों का इतिहास पता चलता है, ये सैलिनिटी से बना है और एक समय में पगार वेतन नमक से दिया जाता था, क्योंकि नमक से ज्यादा कीमती कोई चीज नहीं होती थी। नमक जहां नहीं होता वहां नमक में वेतन मिलना इतनी बड़ी बात मानी जाती थी कि बस, तो मैं आपसे कहूंगा मुझे नौकर रख लो, मुझे सैलरी में 1 किलो नमक देना। तो सैलिनिटी से बना हुआ शब्द है, तो पानी में भी हो सकता है। आपने बहुत ठीक याद दिलाया, धन्यवाद।